हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल AR केमिस्ट में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हमदर्द के जोशीना सिरप के बारे में। हमदर्द जोशीना की सबसे बड़ी खासियत 12 ख़ास औषधियाँ हैं जिनके मिश्रण से ये सिरप बना है। इसमें मुलैठी, उन्नाब, अमलतास, तुलसी जैसी जड़ी बूटियाँ शामिल हैं। मुलैठी और उन्नाब की मदद से गले में खराश और खांसी से राहत मिलती है तथा रेस्पिरेटरी सिस्टम स्वस्थ रहता है। तो वहीं अमतलास और तुलसी बदलते मौसम में खांसी, सर्दी और सीने में जकड़न के उपचार में सहायक होता है। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।